तुम मेरे कौन हो कनु? मैं तो आज तक नहीं जान पाई। बार बार मुझसे मेरे मन ने आग्रह से, विस्मय से, तन्मयता से पूछा है, यह कनु तेरा है कौन? बूझ तो। बार बार मुझसे मेरे सखियों ने व्यंग से, कटाक्ष से, कुटिल संकेतों से पूछा है, कनु तेरा कौन है री? बोलती क्यों नहीं? बार बार मुझसे मेरे गुरुजनों ने कठोरता से, अप्रसन्नता से, रोष से पूछा है, यह कान्हा आखिर तेरा है कौन? मैं तो आज तक कुछ नहीं बता पाई। तुम मेरे सचमुच कौन हो कनु? अक्सर जब तुमने माला गूंथने के लिए कटीले झाड़ों में चढ़ चढ़कर मेरे लिए श्वेत रत्नारे करौंधे तोड़कर मेरे आंचल में डाल दिए हैं, तो मैंने अत्यंत सहज प्रीति से गर्दन झटकाकर वेणी झुलाते हुए कहा है, कनु ही मेरा एकमात्र अंतरंग सखा है। अक्सर जब तुमने दवांगनी में सुलगती डालियों, टूटते वृक्षों, हहराती हुई लपटों और घूटते हुई धुएं के बीच निरुपाय, असहाय, बावली सी भटकती हुई मुझे साहसपूर्वक अपने दोनों बाहों में फूल की थाली सी सहेज कर उठा लिया और लपटे चीर कर बाहर निकल आए, तो मैंने आदर, आभार और प्रगाढ़ स्नेह से भरे भरे स्वर में कहा है, कान्हा मेरा रक्षक है, मेरा बंधु है, सहोदर है। अक्सर जब तुमने बंसी बजाकर मुझे बुलाया है और मैं मोहित मृगी सी भागती चली आई हूं और तुमने मुझे अपनी बाहों में कस लिया है, तो मैंने डूब कर कहा है, कनु मेरा लक्ष्य है, मेरा आराध्य, मेरा गंतव्य। पर जब तुमने दुष्टता से अक्सर सखियों के सामने मुझे बुरी तरह छेड़ा है, तब मैंने रीझ कर, आंखों में आंसू भरकर, सप्ते खा खा कर सखी से कहा है, कान्हा मेरा कोई नहीं है। मैं कसम खाकर कहती हूँ, कान्हा मेरा कोई नहीं है। पर दूसरे ही क्षण जब घनघोर बादल उमड़ आए हैं और बिजली तड़कने लगी है और घनी वर्षा होने लगी है और सारे वनपथ धुंधलाकर छिप गए हैं, तो मैंने अपने आंचल में तुम्हें दुबका लिया है। तुम्हें सहारा दे देकर अपनी बाहों में घेर गांव की सीमा तक तुम्हें ले आई हूं। और सच सच बताऊं तुम्हें कनु सांवरे कि उस समय मैं बिल्कुल भूल गई हूं कि मैं कितनी छोटी हूं और तुम वही कान्हा हो जो सारे वृंदावन को जल प्रलय से बचाने की सामर्थ्य रखते हो। और मुझे केवल यही लगा है कि तुम एक छोटे से शिशु हो, असहाय, वर्षा में भीग भीग कर मेरे आंचल में दुबके हुए। और जब मैंने सखियों को बताया है कि गांव की सीमा पर चितवन की छां में खड़े होकर ममता से मैंने अपने वक्ष में उस छौने का ठंडा माथा दुबकाकर अपने आंचल में उसके घने घुंघराले बाल पोंछ दिए, तो मेरे उस सहज उदार पर सखिया क्यों कुटिलता से मुस्कुराने लगी, यह मैं आज तक नहीं समझ पाई। लेकिन जब तुम्ही ने बंधु तेज से प्रदीप्त होकर इंद्र को ललकारा है, कालिए की खोज में विषैले यमुना को मत डाला है, तो मुझे अकस्मात लगा है कि मेरे अंग अंग में ज्योति फूट पड़ रही है। तुम्हारी शक्ति तो मैं ही हूं, तुम्हारा सबल, तुम्हारी योग माया इस निखिल पारावार में ही परिव्याप्त हूं।
विराट, सीमाहीन, अदम्भ, दुर्दांत। किंतु दूसरे ही क्षण जब तुमने बेत सलता कुंज में गहराती हुई गोधली बेला में आम के एक बौर को चूर चूर कर धीमे से अपनी एक चुटकी में भरकर मेरे सीमांतर पर बिखेर दिया, तो मैं हतप्रभ रह गई। मुझे लगा इस निखिल पारावार में शक्ति सी, ज्योति सी, गति सी फैली हुई मैं अकस्मात सिमट आई हूं, सीमा में बंध गई हूं। ऐसा क्यों चाहा तुमने कान्हा? पर जब मुझे चेत हुआ तो मैंने पाया कि हाय, सीमा कैसी! मैं तो वह हूं जिसे दिग्बधु कहते हैं, कालबधु, समय और सीमाओं की सीमाहीन पगडंडियों पर अनंत काल से अनंत दिशाओं में तुम्हारे साथ साथ चलती आ रही हूं, चलती चली जाऊंगी। इस यात्रा का आदि न तो तुम्हें स्मरण है न मुझे, और अंत तो इस यात्रा का है ही नहीं मेरे सहयात्री। पर तुम इतने निठुर हो और इतने आतुर कि तुमने चाहा है कि मैं इसी जन्म में, इसी थोड़ी सी अवधि में जन्म जन्मांतर की समस्त यात्राएं फिर से दोहरा लूं, और इसीलिए संबंधों के इस घुमावदार पगडंडी पर क्षण क्षण पर तुम्हारे साथ मुझे इतने आकस्मिक मोड़ लेने पड़े हैं कि मैं बिल्कुल भूल ही गई हूं कि मैं कब कहाँ हूं और तुम मेरे कौन हो। और इस निराधार भूमि पर चारों ओर से पूछे जाते हुए प्रश्नों की बौछार से घबराकर मैंने बार बार तुम्हें शब्दों के फूल पास में जकड़ना चाहा है। सखा, बंधु, आराध्य, शिशु, दिव्य, सहचर और अपने को नई नई व्याख्याएं देनी चाहिए। सखी, साधिका, बांधवी, माँ, बधू, सहचरी, और मैं बार बार नए नए रूपों में उमड़ उमड़ कर तुम्हारे तट तक आई, और तुमने हर बार अथाह समुद्र की भांति मुझे धारण कर लिया, विलीन कर लिया, फिर भी अकूल बने रहे। मेरे सांवरे समुद्र, तुम आखिर हो मेरे कौन? मैं इसे कभी माप क्यों नहीं पाती?